शहरों में परिंदों को अक्सर साफ और आसानी से खाना नहीं मिलता। उसी लिए हम लेकर आए हैं एक खूबसूरत बर्ड फीडर। अब आप अपने घर की बालकोनी, छत या बाग में इसे लटकाएं और परिंदों को आसानी से दाना दें। ये मजबूत प्लास्टिक से बना है और परिंदों के लिए बिल्कुल महफूज है। आइए मिलकर परिंदों की मदद करें और अपनी सुबह को परिंदों की खूबसूरत आवाजों से भर दें। Contact SKB WhatsApp 031306566798।